मेरे भाई, तू जो भी काम करता है, अगर तुझे तेरे काम में कोई शर्म नहीं आती, तुझे कपड़े गंदे होने का डर नहीं लगता, तुझे थकावट नहीं होती, धूप में तेरा चेहरा काला पड़ जाए, तुझे इस बात का भी डर नहीं, तो कॉन्ग्रेचुलेशन मेरे भाई। तुझे आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता, चाहे तेरी जिंदगी में कितनी ही रुकावटें क्यों ना आ जाए। मेरे भाई, तू जो भी काम कर